गुड मॉर्निंग एवरीवन, हाउ आर यू? आर यू फाइन? ओके, वेलकम टू योर यूट्यूब क्लास डियर स्टूडेंट्स. व्हाट डू यू सी इन द पिक्चर? है ये पिक्चर को देख. व्हाट आर दे डूइंग? कहीपरि से कौन कर व्हाट आर दे डूइंग से कौन कर दे आर टॉकिंग टू ईच अदर. कैन यू गेस व्हाट दे आर टॉकिंग अबाउट? कैन यू गेस व्हाट दे आर टॉकिंग अबाउट? आई थिंक दे आर टॉकिंग अबाउट देमसेल्व्स. ओके, तो टुडे आई शैल डिस्कस अबाउट योर टॉपिक द फ्रॉग एंड द क्रो. The frog and the crow means बेंग एवं काउ. तो ओपन योर टेक्स्ट बुक पेज नंबर 40. लेट्स रीड द स्टोरी द फ्रॉग एंड द क्रो. द स्टूडेंट्स एट फर्स्ट आम टॉपिक टी भल भाव लर्न करवा देन आम लाइन बाय लाइन बुझा देन हार्ड वर्क लिखिबा देन क्वेश्चन आंसर कर. ओके, तो मु पाराग्राफ वन टी भल भाव वन टू भल भाव पढ़ू तुम्हें लक्ष्य कर. ए फ्रॉग लिव्ड इन ए पॉन्ड. द फ्रॉग वाज बिग. नो अदर फ्रॉग इन द पॉन्ड वाज एज बिग एज हिम. दिस मेड हिम प्राउड. मोस्ट ऑफ द टाइम इन समर He lived inside water. But most of the time in winter, he lived outside the water. In water, he felt sad for the fishes. They had to live always inside water. Summer or winter, he felt proud as well. He can live both in water and on land. When on land, he felt sad for the other animals. They could not live in water. This made him still more proud. He was better than both fishes in water and animals on land. He could both swim and walk. He could jump as well. He felt sad for the animals that could only walk. What's a sad thing? One could only walk and could not jump. He said to himself, life will be really boring to live only in water or on land. To walk or jump. Paragraph 2 dekho. Thus the frog spent most of the time thinking about himself. How only the can live both inside and outside water, both walk and jump. I am better than both fishes and animals. He said to himself again and again. When rain came, he said this louder and louder. Croak, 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 listen, you fools, you fishes. You cannot live on land. But I can croak, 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 you fools, you animals. You can't jump, but I can. तो आम पाराग्राफ दुटा भल भाव पढ़ले नहीं आम लाइन बाय लाइन बुझा एवं से बुझे भितर हार्ड वर्क लिखा. ओके, ए फ्रॉग लिव्ड इन ए पॉन्ड. एक बेंग गोटे पोखर रहूला. ए फ्रॉग, फ्रॉग मीन्स बेंग. फ्रॉग पॉन्ड पॉन्ड. ए फ्रॉग लिव्ड इन ए पॉन्ड. द फ्रॉग वाज बिग. है एक बेंग गोटे पोखर रहूला. द फ्रॉग वाज बिग. बेंगटी बड़ा.
No other frog in the pond was as big as him. हेला पोखरी अन्य कौनसी बेंग तापरते बड़ न थिले. This made him proud. यह ताको अहंकार कर दिला. हेला proud हेला अहंकार. मैं गर्व. Proud. अहंकारी मोस्ट ऑफ द टाइम इन समर ही लिव्ड इनसाइड वाटर अधिकांश समय खरा दिन से कौट रोला ही लिव्ड इनसाइड द वाटर से पानी भी रोला मोस्ट ऑफ द टाइम अधिकांश समय बट मोस्ट ऑफ द टाइम इन विंटर किंतु मोस्ट ऑफ द टाइम इन विंटर किंतु शीत ऋतु ही लिव्ड आउटसाइड द वाटर हैला किंतु शीत ऋतु से अधिकांश समय रे पानी बाहर रुहे समर और विंटर ही फेल प्राउड एज वेल पानी भीतर थाई से सॉरी किंतु शीत ऋतु से अधिकांश समय रे पानी बाहर रहे टाइम इन विंटर ही लिव्ड आउटसाइड द वाटर इन वाटर पानी भितरे ही फेल सैड फॉर द फिशेस हैला पानी भितरे साई से मछकन पई भाभी मन खराब कला सैड मन फेल्ट भाभी हैला फेल्ट He felt proud as well. Hello. He felt proud as well. He can live both in water and on land. Se ubhaya jala sthalare basa karuchi pare. Hello. Se ubhaya jala sthalare basa karuchi bole se garva kala. Hello. When on land, he felt sad for other animals. When on land she felt sad for other animals. जेतेबेले से लैंड ऊपर रहुतला भूमि पर रहुतला he felt sad for other अन्य मानक पई से मन दुख करतला they could not live in water हला तळे से अन्य मानक पई भाभी मन फरला से मान जेमती पानी भितरे रही परंते नाही. This made him still more proud. हैला यह ताको आहुरे गर्वी कला. Still more proud. More proud means more proud. अधिक गर्वी. Okay. This made him still more proud. He was better than both fishes in water and animals on land. Jalare matsha talare thiba prani ubhayankar se uttam. He could not both swim and walk. Hela. Se sahi par pahari par sorry se pahari pare o chali madhya pare. He could both swim and walk. Swim hoche pahari ba swimming.
What means? बुझी पाल तब देख He could jump as well. से डेई मध्य पारुच He could jump as well. He felt sad for animals that could only walk. हैला से अन्य प्राणी को पाई मध्य खराब भाविले जे केवल चली पारंत What is sad thing? केते दुखर विषय व्हाट ए सैड थिंग केते दुखर विषय वन कुड ओनली वाक एंड कुड नॉट जंप जणे चली पर्ची ओ डेई पर ही सेड टू हिमसेल्फ से मने मने कहला ही सेड टू हिमसेल्फ लाइफ विल बी रियली बोरिंग टू लिव ओनली इन वाटर और ऑन लैंड ला से मने मने कहला जीवनटा केते निराश हेबो केवल जल जल स्थल रे टू वाक और जंप केवल चलिए कि केवल डेईले तो बुझिपाल पाराग्राफ वन तापर आम पाराग्राफ टू टी बुझा है पाराग्राफ टू देख दस द फ्रॉग स्पेंड मोस्ट ऑफ द टाइम थिंकिंग अबाउट हिमसेल्फ यहीपरि व्यंगटी अधिकांश समय निज विषय भावी भावी बीते चलला हाउ ओनली ही क्या लिव बोथ इनसाइड एंड आउटसाइड वाटर किपर केवल से ही उभय जल ओ जल बाहर रही पार्टी बोथ वाक एंड जंप चली पार्टी ओ डेई पार्टी आई एम बेटर दैन बोथ फिशेस एंड एनिमल्स मुभय माछो प्राणी मानक मधे सबुठारो उत्तम ही सेड टू हिमसेल्फ निजक निजे बारंबार कही चलला एगेन एंड एगेन व्हेन रेन केम ही सेड दिस लाउडर एंड लाउडर है जिते बड़े वर्षा है से जोरे जोरे रडी छाड़ा लाउडर लाउडर मीन्स रडी छाड़ा लाउडर लाउडर रडी छाड़ी लाउडर एंड लाउडर क्रक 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 है क्रो क्रो क्रक लिसन यू लिसन यू फुल्स फुल्स होचे बोका सुना है बोका माने लिसन यू फुल्स यू फिशेस हे माछ माने यू कैन नॉट लिव इन लिव ऑन लैंड हैला हे माछ माने तुम्हें भूई रे रही पारिबनी हैला यू कैन नॉट लिव ऑन लैंड बट किंतु आई कैन क्रोक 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 हैला किंतु मु क्रोक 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 रही पारछी यू फुल्स ए बोका माने यू फ्यूल्स यू एनिमल्स यू कैन जंप बट आई कैन यू फुल्स ए बोका माने यू एनिमल्स ए प्राणी माने यू कैन जंप बट आई कैन तुम्हें क्यों सॉरी तुम्हें डे पार ना किंतु मु पार से तार गर्व थी नाई तो बुझिपाल भल भाव हार्ड वर्ड लिख ल तो हार्ड वर्ड लिखुच क्वेश्चन आंसर करवा समस्त बुझिपाल पाराग्राफ दीटी ओके आम क्वेश्चन आंसर कर क्वेश्चन आंसर देख वन देख हु आर दे आर इन दिस पार्ट ऑफ द स्टोरी हु आर दे आर इन द पार्ट ऑफ द स्टोरी Who can say? Who are there in this part of the story? A frog, fishes, and other animals are there in this part of the story. Likhiba. A frog, fishes,
and other animals are there in this part of the story? In this part of the story. बुझिपार्न तब क्वेश्चन नंबर टू व्हेयर डिड द फ्रॉग लिव किए कहपर व्हेयर डिड द फ्रॉग लिव द फ्रॉग लिव इन ए पॉन्ड द फ्रॉग लिव इन ए पॉन्ड नंबर थ्री Where did it live in summer? Who can say where did it live in summer? In summer, it lived inside water. In summer, it lived inside water. बुझ ना बुझे होनी नंबर फोर देख Where did it live in winter? In winter it lived outside the water. In winter it lived outside the water. Number 5 dekha how did he feel in water ke koi paribo in water he felt sad for the fishes. In water, he felt sad for the fishes. ଏଇଟା ସବୁ କପିରେ ଲେଖି ସାରିଲଣି ତ ମୁଁ ଲିଭେଇ ଦେଉଛି नंबर सिक्स देख व्हाई वाज द फ्रॉग प्राउड व्हाई वाज द फ्रॉग प्राउड ये कहपर रे द फ्रॉग वाज प्राउड वाज द फ्रॉग वाज प्राउड बिकॉज आज ही कुड लिव बोथ ऑन लैंड एंड इन वाटर द फ्रॉग was proud because the frog was proud because as he could live both on land and in water. बुझ पाइल त नंबर सेवेन देख व्हाट मेड हिम मोर प्राउड व्हाट मेड हिम मोर प्राउड के कहपर द फ्रॉग फेल्ड मोर प्राउड बिकज ही थॉट ही वाज बेटर दैन बोथ फिशेस The frog felt
more proud because he thought he was better than both fishes in water and animals and animals on land. तो समस्त लिखि सारे तो आज ये थाउ आम नेक्स्ट क्लास आम यू नंबर टू क्वेश्चन आंसर करके रोची बाय।